तुम क्यों किसी आड़ में इश्क को छुपाते फिरते हो, तो तुम क्यों किसी आड़ में इश्क को छुपाते फिरते हो, इश्क का दिन तुम क्यों खुलकर नहीं मनाते हो, तो तुम क्यों किसी आड़ में इश्क छुपाते फिरते हो, इश्क का दिन तुम क्यों खुलकर नहीं मनाते हो, हर पल वफा बेवफा की उपाधि से नवाजते हो, हर पल वफा बेवफा की उपाधि से नवाजते हो, खुद ना पा सके तो दूसरों को भी कमियां गिनाते हो। वैसे देश से मोहब्बत हो या ना हो, वैसे देश से मोहब्बत हो या ना हो, पर उस दिन सारी देशभक्ति दिखा तुम इश्क को ही नीचा दिखाते हो। फिर से माफ करिएगा, देश को लेकर मेरी कोई भी ऐसी भावना नहीं है, बस मैं बता रही। वैसे देश से मोहब्बत हो या ना हो, पर इस दिन ही सारी देशभक्ति दिखा तुम इश्क को नीचा दिखाते हो, तुम इश्क का दिन क्यों खुलकर नहीं मनाते हो। अगर चलो मान लिया तुम देशभक्तों को ही सबसे ज़्यादा मानते हो, तो तुम ये क्यों भूलते हो कि ये उनका इश्क ही था, ये उनका इश्क ही था देश के लिए, है ना? तो फिर उन्हीं के लिए है। तुम सच में वीरों को मानते हो तो इश्क क्यों नहीं बढ़ाते हो, तुम सच में वीरों को मानते हो तो इश्क क्यों नहीं बढ़ाते हो, जाति धर्म पर इश्क वालों को अलग करने वाले तुम शहीदों को याद करने की बात करते हो। मेरी ये लाइनें इसलिए थी क्योंकि आज की सोसाइटी में, समाज में ऐसा होता है कि आर्मियों के लेके उसी दिन हम ये दो लाइनें जरूर मेंशन करते हैं कि वो किसी भी जात किसी भी धर्म से हैं, वो हमारे लिए सीमा पर खड़े होकर लड़ रहे हैं। और वही बात उसी के साथ में चलने वाला पैरेलल में, जब इसका दिन है वैलेंटाइन डे, वहाँ पर अगर कोई किसी दूसरी जात या रिलीजन को लेकर के बात कर दे तो आग बबूला हो जाते हैं। तो उन पर ही मेरी लाइनें थी, फिर से सुनिएगा। सच में वीरों को मानते हो तो इश्क क्यों नहीं बढ़ाते हो, जाति धर्म पर इश्क वालों को अलग करने वाले तुम शहीदों को याद करने की बात करते हो। आई हेट लव एंड लव स्टोरीज कहकर तुम किस पर दादागिरी चलाते हो, आई हेट लव एंड लव स्टोरीज कहकर तुम किस पर दादागिरी चलाते हो, और राधा कृष्ण के मंदिर में दिन भर घंटी बजाने वाले इश्क से क्यों नजरें चुराते हो। आई हेट लव एंड लव स्टोरीज कहकर तुम किस पर दादागिरी चलाते हो, और राधा कृष्ण की मंदिर में दिन भर घंटी बजाने वाले तुम इश्क से क्यों नजरें चुराते हो। इश्क तो सिर्फ इश्क है, इश्क तो सिर्फ इश्क है, क्यों शर्तों से इसे सजाते हो, इश्क की तारीख क्यों खुलकर नहीं मनाते हो। इश्क तो सिर्फ इश्क है, क्यों शर्तों से इसे सजाते हो, इश्क की तारीख क्यों खुलकर नहीं मनाते हो। जो लोग इसके खिलाफ हैं वो एटलीस्ट हमारी जनरेशन से पीछे की जनरेशन के हैं। हमें तो सारी बातें क्लियरली समझ में आती हैं, फिर भी हम इसके खिलाफ कभी ना कभी होते रहते हैं। तो उनके लिए छोड़ दो उनकी बातों को जो इसके खिलाफ हैं, छोड़ दो उनकी बातों को जो इसके खिलाफ हैं, ये तो उनके अपने ज़माने की बात है। पर आज तो दुनिया में हिस्सा तेरा है, पर आज तो दुनिया में हिस्सा तेरा है, तो क्यों नहीं इसमें इश्क बसाते हो। हर पल मजबूरी के किस्से से तुम इश्क को ही बस भुलाते हो, हर पल मजबूरी के किस्से से तुम इश्क को ही बस भुलाते हो, इश्क तो सिर्फ इश्क है, फिर क्यों इतना आजमाते हो, इश्क की तारीख क्यों खुलकर नहीं मनाते हो। मेरी लास्ट की कुछ पंक्तियाँ उनके लिए भी हैं जिनको कभी इश्क नहीं होता। तो अक्सर वो लंबी लंबी दलीलें देते रहते हैं कि हम तो इश्क का वो करें जो मिंगल हैं, हम तो हमेशा के सिंगल हैं। तो उनके लिए मेरी कुछ लाइनें ऐसी हैं। वैसे उनको सोचूं तो मुझे, मैं इंजीनियरिंग से हूँ तो मुझे अपने यहाँ की मैकेनिकल ब्रांच याद आ जाती है, जहाँ पे लड़के तो लड़के ही होते हैं और लड़कियों की कमी दिखती रहती है और दूसरे ही ब्रांच की तरफ उनकी नज़रें होती हैं। लेकिन बाद में उनका वैलेंटाइन डे पे ज्ञान ऐसा होता है कि जैसे देश दुनिया की सारी मोह माया को छोड़कर वो किसी हिमालय पर तपस्या करने को बैठे हों, लेकिन मन में उनके ऐसा ही चलता होता है कि बस उसी रामायण की कहानी की तरह कोई अफसर आ जाए और उनका तपस्या तोड़वा दे। सर सर यही तो, वो दिन मैं ना ला दूं तो फिर कैसी शायर।
तो उनके लिए मेरी कुछ लाइनें हैं, ऐसी हैं। तुमको इश्क ना हुआ तो इस पर इतने व्यंग क्यों कसते हो, तुमको इश्क ना हुआ तो इस पर इतने व्यंग क्यों कसते हो, तुम आर्मी में भी तो नहीं, तुम शहीद भी तो नहीं, पर क्या स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाते हो। दिल्ली का प्रदूषण सीमा तोड़ दे, अभी दिवाली बीती है तो मैं तो फर्स्ट टाइम दिल्ली आई अगस्त में, तो मैंने देखा यहाँ पे बहुत ही रोकथाम लगता है लेकिन दिल्लियों पे कैसी प्रदूषण, लोग पटाखे लगा रहे थे, तो उस पर मैंने लिखा ही एक लाइन, तुम आर्मी में भी तो नहीं शहीद भी नहीं, क्या स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाते हो। दिल्ली की प्रदूषण सीमा तोड़ दे पर दिवाली पर पटाखे ही बरसाते हो, तो सिर्फ इश्क डे से तुम इतना क्या घबराते हो, इश्क तो सिर्फ इश्क है क्यों खुलकर नहीं मनाते हो। लास्ट की लाइनें हैं, क्यों जो तुझ पर गुजरी, क्यों जो तुझ पर गुजरी उससे ही इसकी परिभाषा गढ़ते हो, क्यों जो तुझ पर बस गुजरी उससे ही इसकी परिभाषा गढ़ते हो, इश्क तो सिर्फ इश्क है ना क्यों तुम इतना आजमाते हो। और लास्ट की एकदम अंतिम की दो लाइनें जो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, इश्क को इश्क से सिर्फ इश्क तक, इश्क को इश्क से सिर्फ इश्क तक क्यों नहीं निभाते हो, इश्क को इश्क से सिर्फ इश्क तक क्यों नहीं निभाते हो, इश्क तो सिर्फ इश्क है ना क्यों खुलकर नहीं मनाते हो। थैंक यू।